लो भाई ना ले दो ले। और अब चलते हैं वापस थोड़ी बहुत देर काम करने। बाकी दान को तुम नहीं पानी पिला रही हैं, उधर जाके आऊँगा और फिर उधर भी काम भी कर सकता हूँ आपकी। और पिला दो, पानी पिला दो, करो काम। मैं भी जा रहा हूँ अपना काम करने। मौसम अच्छा हो रहा है, गर्मी आ गई तो वापस आ जाऊँगा। तो भाई काम करने आया था और बारिश आ गई, वो भी बहुत तेज कितने चिटे आ गए। पूरा भीग गया और गर्मी में ना चिटे लगे हैं ना, अभी मेरा दिमाग में। और यार ये तो ज़्यादा से ज़्यादा ही आती जा रही है अब तो मोबाइल ही बांट लूँ वरना तो बंद हो जाता। एक फ़ायदा तो निकला नया मोबाइल लेने का। ये देखो यार, ये मूर्ख आदमी सारे बारिश में पानी पिला रहे हैं। ठंडो इसी भाई कटे हो थोड़ा घना यार, उल्टा हो गया जा ठंड होगी। हाँ अरे आए तो ना काम करवाए जब हम कहीं करो। मार तो बीच गयो भाई, ठोका ये देख। जब वहाँ रहते तो फिर काम करनी पड़ता। ये माँ मोबाइल बीच जाता तो एक अगले साल ध्यान क्यों नहीं जाओ तो मना कर देगी तो अब न करो। जा रहे हो तो करो ते काम, बाय बाय। मैं तो भाई बीच गया पूरा। तो भाई ये रुक गई बारिश, क्या करे यार, बीच गया। अब तो भाई आराम करूँगा भाई, कर लिया आराम और अब चलते हैं वो भी काम करने। आ जाओ। हाँ आ गया चलो भाई, हमारे साथ ही रहते मेरे साथ ही। बाकी अपनी बेच है तो बकरियाँ बैठे हैं सब और बकरियाँ चलता यार। खरवाड़ी देख कहाँ से खरवाड़ी ले उठी चंद देख वाटर साइकिल मिल रहा है तुम। हाँ ये वो सारा पे भाई चलो चलते हैं उधर। लो भाई ये दान तो पिला दिया था मम्मी ने, उसको कल पिला दिया था और बाकी को आज भी पिला दिया। बाकी यार अभी तक मतलब इसमें बहुत ग्रोथ हो गई, बढ़ेगा अब तो निकलेगा ही आगे निकलेगा। जड़ों ने ला दो यार, भाई जाओ देखा आलम ना खरवाड़ी ने पाती देख रही यार। बारिश आई थी तब बोतल को यहाँ पे रख के गया था, बाकी पानी गर्म हो गया तो बिना पानी के चलना पड़ेगा। कोई नहीं, फिर मम्मी और लेके आ जाएगी, आएगी तो वरना फिर कोई बात नहीं, मैं खुद ही आऊँगा। जा सकते हैं यार, बहुत तेज और फिर खाना भी खा के आएंगे अभी तो फिर लगेगी। चलते हैं यार, अभी तो दिन ही है और अभी वो नील गाय आ गई। अभी बताऊँगा आपको, देखो वहाँ पे कॉर्नर पे तो दिखे भी नहीं, मैं बताऊँगा आपको। निकल गया तो ये हो गया काम और अब चलते हैं घर पे। बाकी हर गर्मी बहुत आ गई। अब इधर एक बार इधर देख के फिर वापस के देख लेंगे एंड आप करेंगे आराम, वीडियो एडिटिंग करूँगा और फिर शाम को डालनी पड़ेगी यार। अभी रिचार्ज खत्म हो रहे हैं तो पापा के नेट से डालनी पड़ती है। अभी तो इसमें शूट होते हैं बस और एडिटिंग, इसके अलावा कुछ भी नहीं करता। भाई मैं तो जा रहा था घर पे, लेकिन मम्मी अभी इधर के डंडे पड़े हुए हैं ना, तो इनको भी एक साइड में जमाना पड़ेगा। तो फिर करना तो जमा देता हूँ और फिर चलेंगे। कहाँ पर कहीं करेंगे वो सारे वहाँ नहीं बड़ी करना पड़ता ना। हाँ तो भाई ये यहाँ की भी कर दी, इस साइड की भी। बाकी यार गर्मी बहुत लग रही है अभी तो, इतना दिन तो बहुत है अभी। बाकी यार भारत खराब है, चलो चलते हैं घर पे एंड करते हैं आज की वीडियो को यहीं पे।